स्वाद के साथ साथ अगर सेहत भी मिले तो ऐसी रेसिपी के क्या बात। ये है 2 मिनट में बनने वाली हर्बल कॉफ़ी जो स्वादिष्ट भी है और सेहतमंद भी है। तो चलिए देखते हैं। हेलो व्यूवर्स, रचनास क्रिएशन करछी से कलम तक में आपका स्वागत है। मैं हूँ रचना। आजकल रेसिपीज में ट्रेंडिंग टॉपिक चल रहा है डलगोना कॉफ़ी, जिसमें कॉफ़ी को फेंट के बनाते हैं। मैक्सिमम जितना आप उसको फेंट सकते हैं वो बनाते हैं। पर आज मैं आपको वीडियो के थ्रू डलगोना कॉफ़ी की नहीं बल्कि उससे भी ज़्यादा बेहतर रेसिपी बताने वाली हूँ, जो आपके और आपके परिवार की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाएगा। और सिर्फ ये टेस्टी ही नहीं होगा बल्कि ये हेल्दी भी होगा, क्योंकि आज के टाइम की सबसे बड़ी ज़रूरत है टेस्टी के साथ साथ हेल्दी खाना या पीना। तो मैं आज बनाऊंगी हर्बल कॉफ़ी। हर्बल कॉफ़ी का मसाला कैसे बनाते हैं पहले मैं वो बताऊंगी, जिसको आपको बना करके एक ही बार पैक करना है और वो महीने 2 महीने आराम से चलता है। और उसके बाद मैं उन मसालों से कैसे हर्बल कॉफ़ी बनाते हैं वो बताऊंगी। बहुत छोटी सी रेसिपी है, कोई भी बना सकता है। जिन लोगों ने कभी नहीं बनाया वो भी इजीली बना सकते हैं। और ये हर्बल कॉफ़ी जो है ये रोज़ एक बार ज़रूर पीजिएगा, तो आपके और आपके परिवार की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी और किसी भी बीमारी से लड़ने के लिए आपका शरीर तैयार होगा। वीडियो अच्छी लगेगी, रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और फॉलो बटन को क्लिक कर लीजिए, तो फ्री ऑफ कॉस्ट सारी वीडियो अपडेट सबसे पहले आपको मिलेगी। और हर्बल कॉफ़ी रोज़ एक बार ज़रूर पीजिएगा। मैं बनाते बनाते आपको ये भी बताऊंगी कि ये किस तरह से हमें फ़ायदा करता है। तो चलिए शुरू करते हैं हर्बल कॉफ़ी बनाना। सबसे पहले मसाला देख लेते हैं। मसाले में सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पे 2 चम्मच खड़ी काली मिर्च। काली मिर्च जो है वो कफ की समस्या जिनको होती है, कफ को साफ करता है और कफ को जमने से रोकता है, तो ये हर्बल कॉफ़ी के लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरा है दालचीनी के 8 से 10 टुकड़े। दालचीनी जो है ब्लड लेवल और शुगर लेवल को कंट्रोल करता है और वेट भी कंट्रोल करता है। तीसरी चीज़ है 2 चम्मच लौंग। लौंग जो है वो सर्दी और खांसी होने से शरीर को बचाता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। इलायची, यहाँ पे मैंने लिया है 20 इलायची, छोटी इलायची। इलायची जो है स्वाद को भी बढ़ाता है और सेहत को भी अच्छा करता है। फिर मैंने लिया है 3 चम्मच खड़ा जीरा। खड़ा जीरा बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है आपके वेट कंट्रोल करने के लिए और ब्रीदिंग प्रॉब्लम को कंट्रोल करने के लिए। साथ ही मैंने लिया 6 से 7 तेज पत्ते। तेज पत्ता अगर आपके पास हो तो ज़रूर इस्तेमाल करें, नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस मेन जो 4 इंग्रेडिएंट्स हैं वो ज़रूरी है, काली मिर्च, लौंग, इलायची और दालचीनी। मिक्सी के जार, एकदम सूखे जार में इसको पाउडर बना लेना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 2 चम्मच अजवाइन का। आप सोच रहे होंगे कि मैंने अजवाइन को साथ में क्यों नहीं पीसा। अजवाइन को साथ में पीसने से मसाले का में तीखापन आ जाता है अजवाइन का, इसलिए अजवाइन को हमेशा खड़ा इस्तेमाल करना चाहिए। अजवाइन जो है वो चेस्ट में जो कंजेशन होता है उसको ठीक करता है, कंजेशन को ख़त्म करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता तो बढ़ाता ही, साथ ही डाइजेशन सिस्टम को भी आपके स्ट्रॉन्ग करता है। इस तरह से एक डब्बे में इस मसाले को पैक कर दिया। अब जब आपको हर्बल कॉफ़ी बनानी हो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसलिए हर्बल कॉफ़ी बनाने में लगेंगे सिर्फ 2 मिनट। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ 2 कप हर्बल कॉफ़ी। तो सबसे पहले मैंने लिया 2 कप पानी। एक पैन में 2 कप पानी को चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। फिर इसमें हम लोग मिलाएंगे चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर आप शुगर फ्री इस्तेमाल करते हैं तो शुगर फ्री की गोली डालें। अगर आप बिना चीनी के पीते हैं तो बिना चीनी के भी हर्बल कॉफ़ी बनती है। मैंने यहाँ पे चीनी का इस्तेमाल किया है। ये मैंने डाल दिया तुलसी का पत्ता, अगर आपके पास अवेलेबल हो तो। मेरे गार्डन में है तो मैं जो भी चाय या कॉफ़ी बनाती हूँ उसमें तुलसी के पत्ते का इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि तुलसी का पत्ता बेस्ट इम्यूनिटी बूस्टर होता है। मेरी लास्ट वीडियोज़ में आपने ज़रूर ये चीज़ देखी होगी। तो 4 से 5 तुलसी का पत्ता डाल दिया और 2 चम्मच चीनी के डाल दिए। 2 कप कॉफ़ी के लिए 2 चम्मच चीनी का। बहुत ज़्यादा चीनी भी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती है। तो अब ये थोड़ा उबलने लगेगा तो हमने जो मसाला पीसा है, फिर से मैं मसाला रिपीट कर दे रही हूँ। 2 चम्मच काली मिर्च, 10 टुकड़े दालचीनी के, 2 चम्मच लौंग और 20 छोटी इलायची, 2 से 3 चम्मच जीरा पाउडर और 5 से 6 तेज पत्ते को बना लेना है पाउडर। और उसमें अजवाइन 2 चम्मच खड़ा अजवाइन मिला देना। अब मैंने यहाँ पे देख लिया आपने मात्रा, मैंने 2 कप के लिए कितना सा मसाला डाला है। 2 से 3 चुटकी मसाला डाला है और इसको अच्छे से बॉयल होने देना, ताकि इन मसालों का जो सत्व है ना वो पानी में अच्छे से घुल जाए। इसके बाद मैंने 2 कप पानी के हिसाब से कॉफ़ी डाला। बहुत ज़्यादा कॉफ़ी नहीं डालनी है क्योंकि बहुत फिर वो कड़वा हो जाएगा और डार्क कॉफ़ी हो जाएगी। तो मैंने आधा चम्मच कॉफ़ी का इस्तेमाल किया है इसमें। अब इसको अच्छे से बॉयल होने देंगे, क्योंकि तुलसी का पत्ता तो इम्यूनिटी के लिए अच्छा है ही, पर ये जो मसाले हमने इस्तेमाल किए हैं ये बेस्ट इम्यूनिटी बूस्टर हैं, शरीर को साफ़ करने के लिए, शरीर को डिटॉक्स करने के लिए,
इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए और बीमारियों से लड़ने के लिए जो तैयारी करते हैं उन लोगों को ये रोज़ एक बार ज़रूर पीना चाहिए। तो जब ये 5-6 बार उबाल आ जाए तो इसको छन्नी से अच्छे से छान लीजिए और गरम गरम इस कॉफ़ी को पीजिए। हर्बल कॉफ़ी को आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा और आपके शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये अच्छी लगी होगी वीडियो तो प्लीज़ लाइक कमेंट तो करिएगा ही, साथ ही और लोगों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा ताकि 2 मिनट में कोई भी ये हर्बल कॉफ़ी बनाकर पिए और बॉडी इम्यूनिटी को बढ़ाए। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पे जाके देखिए, आपको बहुत सारी नेचुरल रेमेडीज़ और ईजी और क्विक